A very good morning to all of you. Once again, we are coming to introduce a new topic of Class 12th Accountancy. As you know very well, in the last video, we discussed the various practical problems related to the Revision Test 1, Paper 2 of Accountancy. So in this video, first of all, we discuss the practical problem related to the admission of a new partner. And in this question, we create a better understanding related to the preparation of the revaluation account and the partner's capital account, as well as the preparation of the balance sheet when a new partner admitted in a new firm. And after that, we are moving to the practical problem related to the chapter number 3, that is a change in proportion ratio. And in this chapter, we discuss the various questions which are related to the valuation of goodwill. Okay, so let's start the today's video, which include the various practical problems related to the admission of a new partner and valuation of goodwill. Okay, all the best. Okay, so after discussing question number 1 to question number 4 in the last class, let's we move to the question number 5, which are related to the admission of a new partner. The question number 5. Basically, the question number 5 is related to the preparation of the revaluation account and partner's capital account when new partner admitted in a firm. Okay, so the question is, A and K were partners in a firm sharing profit and loss in the ratio of 3:2. On 1st April 2014, their balance sheet was as follows. Balance sheet is here. Creditors 17,000, generals of 4,000, workmen compensation fund is 9,000, investment fluctuation fund is 11,000. Provision for bad debts is 2,000, capital for A 30,000, K for 20,000. And in the asset side is a cash 6,000, debtors 15,000, investment 20,000, plant 14,000, land and building 38,000, and the total of the balance sheet is 93,000. So the first adjustment is, on the above date, P was admitted for 1/4 share and profit of the firm on the following terms. The first, P will bring 20,000 for her capital. P is a lady जिसे हम business में enter करा रहे हैं, जो capital लेकर आ रही है 20,000, and 40,000 for her share, 4,000 for her share of goodwill, for goodwill. All debtors were considered good. The market value of the investment is 15,000. There was a liability for workman compensation is 6,000. So firstly, we prepared the revaluation account of this question. So you know very well how we will prepare the revaluation account. Basically, firstly, we prepared the format of the revaluation account, and the format of the revaluation account are as follows. You know very well. And the adjustment number 1 related to the revaluation account at the time of the change in, at the time of the admission of a new partner. And they are basically two partners, A and K. A and K are the two partners, and the ratio is 3:2. Kuch basic information to hume likh leni chahiye at the before the solving of the question. And P was admitted for 1/4. P 1/4 ke liye aa raha hai. And information is capital is 20,000 and goodwill is 4,000. Capital is a 20,000. And the information is, first one is the revaluation is, all debtors were considered good. सारे डेटर अच्छे हैं, इट मींस आपको प्रोविजन बनाने की जरूरत नहीं है. सो इट इज योर प्रॉफिट. सो बाय प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स, सो द प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स इज अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इज 2000, बिकॉज आपने पहले प्रोविजन बनाया था 2000 रुपए की. अब आपको कोई प्रोविजन बनाने की जरूरत नहीं है. द सेकेंड विन विल बी द मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट इज 15,000. एंड वैसे आपके इन्वेस्टमेंट की वैल्यू 20,000, सो 500 का डिक्लाइनमेंट हुआ, और आपके पास इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व 11,000 ऑलरेडी है. तो 6,000 रुपए पार्टनर्स कैपिटल क्या करेंगे, पार्टनर्स आपस में कैपिटल अकाउंट में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे इन द रेशियो ऑफ होल्ड. रही बात एडजस्टमेंट 3 की, देयर वाज अ लायबिलिटी फॉर 6,000 फॉर वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, और आपकी लायबिलिटी कितनी है 9,000, तो 6,000 की लायबिलिटी बची है, तो ये भी पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा. तो बेसिकली इस क्वेश्चन में आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही फायदा हुआ है, दैट इज द 2000 रुपीज का, एंड इट विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग ओल्ड पार्टनर, दैट इज ए एंड के, इन द रेशियो ऑफ ओल्ड, दैट इज 3/5 एंड 2/5.
सो डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा? 1200 एंड 800 का डिस्ट्रीब्यूशन होगा अमंग ए एंड के, बिटवीन ए एंड के, दैट इज अ 2000. 12,000 फॉर ए, 8,000 फॉर बी, फॉर सेकेंड पार्टनर का नाम क्या है? दैट इज अ के. नाउ वी प्रिपेयर दी पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट एंड यू नो वेरी वेल देयर आर थ्री पार्टनर्स. सो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में कितने अमाउंट के कॉलम बनेंगे? दे आर बेसिकली थ्री कॉलम्स इन द अमाउंट, ए के एंड पी, वेर इज द पी इज अ न्यू पार्टनर. ए के पी. फर्स्ट ऑफ ऑल यू नो वेरी वेल एट द टाइम ऑफ द एडमिशन ऑफ न्यू पार्टनर, सबसे पहले हम लोग क्या राइट डाउन करते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल वी राइट डाउन द ओपनिंग कैपिटल. सो ओपनिंग कैपिटल ऑफ ए के एंड पी अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इज 30,000, 20,000. एंड यू नो वेरी वेल पी इज अ न्यू पार्टनर, तो उसने कैपिटल लेकर आई है कितना? दैट इज अ 20,000. सो उसके कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट में लिख देंगे. याद होगा मैंने आपको प्रॉपरली ये सारी चीजें बहुत ही अच्छे ढंग से समझाई है कि व्हेन यू प्रिपेयर दी पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डायरेक्टली विद द हेल्प ऑफ द गिवन इन्फॉर्मेशन, सो प्लीज डू नॉट टेक एनी काइंड ऑफ द टेंशन. सबसे पहले आपने बैलेंस लिखा, फिर जो नया पार्टनर कैपिटल लेकर आया वो लिखा, फिर थर्ड यू विल राइट डाउन द प्रोविजन फॉर गुड प्रीमियम फॉर गुडविल. गुडविल कितना लेकर आया? 4,000. और क्वेश्चन में और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, सो यू नो वेरी वेल ओल्ड रेशियो इज द सेक्रीफाइसिंग रेशियो. तो प्रीमियम फॉर गुडविल डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग ए एंड की, ए एंड के, बिटवीन ए एंड के इन द रेशियो 3:2. सो गुडविल इज अ 4,000 जैसे पी ने लेकर आया, सो उसको कौन डिस्ट्रीब्यूट करेगा? ए और के, दैट इज 3:2. ओके, सो दैट इज 2,400, 1,600 डिस्ट्रीब्यूट हो गया. किस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट किया? इन द रेशियो ऑफ 3:2. यहाँ आप चाहो तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो लिख सकते हो, बिकॉज ओल्ड रेशियो इज द सेक्रीफाइसिंग रेशियो व्हेन देयर इज नो एडिशनल इंफॉर्मेशन इज गिवन. द नेक्स्ट वन यू नो वेरी वेल इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व आपके क्वेश्चन में गिवन था. ओके, सो लेट्स वी मूव टू द नेक्स्ट पॉइंट रिगार्डिंग द पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, दैट इज द इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व एज यू नो वेरी वेल. सो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व की वैल्यू है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, द वैल्यू ऑफ द इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व इज अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इज 11,000. बट द मार्केट वैल्यू ऑफ द इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व विल बी अ, पहले बुक में तो है 20,000 लेकिन मार्केट वैल्यू अब उसकी कंज्यूम की गई है, दैट इज 15,000. सो 5,000 रुपीज का लॉस हो गया. 11,000 का इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व जिसमें से 5,000 लॉस हो गया, बचा कितना? 6,000. एंड दिस 6,000 विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड बाय ए एंड के इन द 3:2 रेशियो. ओके, सो यू नो वेरी वेल द वैल्यू इज 6,000 एंड डिवाइडेड बाय 5, 1,200, 3,600, 2,400. बिकॉज यू नो वेरी वेल कोई भी इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व का जो भी एक्सेस वैल्यू होती है वो पार्टनर्स अपने ओल्ड रेशियो में डिवाइड कर लेते हैं. नेक्स्ट विल बी अ वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, द वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व. ओके, सो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व इज 9,000, बट द लाइबिलिटी रिलेटेड टू द वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व इज ओनली 6,000. सो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व था 9,000, लाइबिलिटी बनी 6,000 रुपीज की, सो बैलेंस कितना बच गया? 3,000 रुपीज. ये 3,000 भी ओल्ड पार्टनर अपने ओल्ड रेशियो में डिवाइड कर लेंगे. सो दिस इज अ 600, 1800 एंड 1200. ओके, सो हम लोगों ने क्या क्या डिस्ट्रीब्यूट कर लिया? फर्स्टली वी डिस्ट्रीब्यूट राइट डाउन द ओपनिंग बैलेंस ऑफ द क्या पार्टनर. नया पार्टनर आया उसने कैपिटल लेकर आया 20,000 रुपीज, वो उसको राइट डाउन कर लिया. उसके बाद प्रीमियम फॉर गुडविल की एंट्री कर ली, दैट इज 4,000 रुपीज की. एंड रिवैल्यूएशन पे प्रॉफिट हुआ था उसको भी रिकॉर्ड करना है. सो बाय रिवैल्यूएशन प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन जिसमें पार्टनर ए को मिला 1,200, पार्टनर बी को मिला 800. एंड द नेक्स्ट इज जनरल रिजर्व, बिकॉज यू नो वेरी वेल जनरल रिजर्व के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होता है तो ओल्ड पार्टनर से ओल्ड रेशियो में डिवाइड कर लेते हैं. सो बाय जनरल रिजर्व, सो द जनरल रिजर्व वैल्यू इज, वॉट इज द अमाउंट ऑफ द जनरल रिजर्व?
दैट इज अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इज 4000. तो 4000 को 3 से 2 में ओल्ड पार्टनर क्या कर लेंगे, डिवाइड कर लेंगे 2400 एंड 1600. ओके, एसेट साइड में कोई भी ऐसी वैल्यू नहीं है जिसे अमोर्टाइज किया जाए बाय द ओल्ड पार्टनर, लाइक रेलवे एक्सपेंसेस, लाइक एडवर्टाइजमेंट रिटर्न ऑफ, ऐसी कोई वैल्यू गिवन नहीं है. ओके, सो आफ्टर दैट एट द एंड ऑफ दिस क्वेश्चन हम क्या करेंगे, बैलेंस करेंगे, बिकॉज दिस इज अ क्वेश्चन ऑफ एडमिशन, इसमें कोई कैपिटल एडजस्टमेंट भी नहीं है. तो हम क्या करेंगे, सीधे सीधे इसको बैलेंस कर लेंगे. बैलेंस करने के लिए क्या करना होगा, मैं बेसिकली एक ही पहले कैपिटल ऐड करेंगे 30,000, 2,400 उससे मिला गुडविल का, 3,600 IFR का, 1,800 WCR का, रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट 1,200 एंड 2,400 फॉर द जनरल रिजर्व. सो 41,400 इज अ क्लोजिंग बैलेंस ऑफ द ए. इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द के, सो के का भी ऐड करना पड़ेगा 20,000 प्लस 1600 प्लस 2400 प्लस 1200 प्लस 800 प्लस 1600. सो बी की कैपिटल हुई 27,600 एट द एंड ऑफ द ईयर. नेक्स्ट इज अ बी, बी इज अ न्यू पार्टनर, सो बी की क्लोजिंग कैपिटल इज अ 20,000. क्योंकि आपने देखा चाहे गुडविल लेकर आया हो बी ने, चाहे IFR हो, WCR हो, रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट हो या जनरल रिजर्व हो, ऑल द थिंग्स आर टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड बाय ओल्ड पार्टनर देयर ओल्ड रेशियो. सो ये बन गया आपका पार्टनर कैपिटल अकाउंट. एंड देयर आफ्टर हम लोग क्या करेंगे, वी हैव टू प्रिपेयर द बैलेंस शीट एट द एंड ऑफ द ईयर. बैलेंस शीट आफ्टर द एडमिशन ऑफ पी, यानी पी के एडमिशन के बाद अब हमें बैलेंस शीट बनानी है. सो यू नो वेरी वेल बैलेंस शीट कैसे बनेगी. फर्स्ट ऑफ ऑल वी सी द ओल्ड बैलेंस शीट. ओल्ड बैलेंस शीट के बेसिस पे ही हम न्यू बैलेंस शीट क्रिएट करते हैं, जिसमें सबसे पहले क्रेडिटर्स इन द लाइबिलिटी साइड ऑफ द बैलेंस शीट. बट यू नो वेरी वेल क्रेडिटर्स में ना कोई अप्स एंड डाउन्स हुआ था, तो क्रेडिटर्स की वैल्यू स्टेबल है, उसमें कोई चेंज नहीं होगा. द वैल्यू ऑफ द क्रेडिटर अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इज 17,000. द नेक्स्ट वन इज अ जनरल रिजर्व, इट विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड बाई द पार्टनर, सो न्यू बैलेंस शीट में इसको एग्जिस्ट नहीं करेंगे. WCF वर्कमैन कंपनसेशन फंड, यस वर्कमैन कंपनसेशन फंड टोटल था इज अ 9,000, बट लाइबिलिटी कितने की क्रिएट हुई थी 6,000. तो WCF अब कितना दिखेगा 6,000. इसको हम लोग इस तरह से भी शो कर सकते हैं, क्लेम फॉर वर्कमैन कंपनसेशन फंड. अपार्ट फ्रॉम दिस इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व की बात करें तो 11,000 था, जिसमें से 5,000 ऑलरेडी एडजस्ट हो चुका है टू राइट ऑफ द लॉस ऑन द एसेट्स. यानी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू में जो डिक्लाइनमेंट आया था उसको राइट ऑफ करने के लिए ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट यूज हो चुका है, ऑलरेडी हमने उसको यूज कर लिया है, उसको हम लोगों ने रिवैल्यूएशन अकाउंट से क्रिएट नहीं किया है. सो IFR भी ऑलरेडी क्या हो चुका है, डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है, इसमें कोई बैलेंस प्रिपेयर नहीं है. प्रोविजन बनाने की जरूरत नहीं थी, इसलिए प्रोविजन को लिखेंगे नहीं. रही बात कैपिटल अकाउंट की, सो नाउ कैपिटल अकाउंट कितने पार्टनर्स का राइट डाउन करेंगे, 3 पार्टनर, ए के एंड द न्यू पार्टनर इज पी. सो ए की कैपिटल कितनी है 41,400, के की 27,600 एंड फॉर पी 20,000. अब हम एसेट साइड में आते हैं, तो एसेट साइड में वी फाइंड आउट द फर्स्ट वन इज द कैश. कैश में आपको थोड़ा सा ये ध्यान देना है कि कैश का ओपनिंग बैलेंस था इज अ 6,000, बट जब न्यू पार्टनर आया यानी पी आया तो उसने क्या लेकर आया 20,000 एज अ कैपिटल एंड 4,000 एज अ गुडविल. सो टोटल कितना कैश में लेकर आया 30,000. यानी टोटल कैश बैलेंस एट द एंड ऑफ द ईयर इज 30,000. हाउ, 6,000 इज द ओपनिंग बैलेंस ऑफ द कैश, 20,000 ब्रॉट बाय द पी एज अ कैपिटल एंड 4,000 ब्रॉट बाय द पी एज अ गुडविल. सो गुडविल को हम लोगों ने ऐड कर दिया कैश की न्यू वैल्यू. नेक्स्ट वन इज अ डेटर. डेटर स्टेबल रहेंगे क्योंकि प्रोविजन हम लोगों ने लाइबिलिटी में शो किया था, तो डेटर की वैल्यू में कोई चेंजेस नहीं है. यानी अब हमें लाइबिलिटी में प्रोविजन दिखाने की कोई जरूरत नहीं है. द नेक्स्ट वन इज अ इन्वेस्टमेंट. इन्वेस्टमेंट की वैल्यू भी कॉन्स्टेंट रहेगी, डिक्लाइन नहीं करेंगे. इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कितनी होगी 20,000 थी, उसमें से हम लोगों ने कितना डेप्रिसिएशन लग गया उसका 5,000. नाउ इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कितनी हो गई 5,000. ये जो लॉस हुआ था उसको हम लोगों ने रिवैल्यूएशन अकाउंट से जज नहीं करते, उसको हम लोग कहां से एडजस्ट करते हैं, विद द IFR इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व से. नेक्स्ट
इज अ प्लांट, प्लांट की वैल्यू में भी कोई चेंज नहीं था, सेम एज इट इज, प्लांट की वैल्यू स्टेबल थी 14,000, एंड लैंड एंड बिल्डिंग की भी वैल्यू क्या थी, स्टेबल थी, दैट इज 38,000। सो हम लोगों ने बैलेंस शीट में सारे आइटम लिख लिए। अब हम लोग एट द एंड ऑफ द बैलेंस शीट हम क्या करेंगे, टोटल करेंगे। वी फाइंड आउट द टोटल ऑफ द बैलेंस शीट। हाउ वी फाइंड द टोटल ऑफ द बैलेंस शीट, लाइबिलिटी साइड ऐड करेंगे। लाइबिलिटी साइड ऐड करने पे दैट इज द लाइबिलिटी साइड इज 17,000, 6,000, 41,400, 27,600, 20,000. So the total of the liability side is 1,12,000. And same as it is, asset side में भी कितना आना चाहिए, 1,12,000 आना चाहिए। Let's check it. 30,000 plus 15,000 plus 15,000 plus 14,000 and 38,000. So asset side के भी total कितना आ रहा है, 1,12,000. So you can see that in this question, firstly we prepared the revaluation account and got the 2,000 profit on the revaluation of the assets and liabilities. Thereafter, we prepared the partner's capital account at the time of the admission of a new partner. So first of all, we write down the opening capital, amount brought by the new partner, goodwill brought by the new partner, distributed by the old partner in their sacrificing ratio. And in this portion, there is a no new ratio. That's why old ratio will be taken as a sacrificing ratio. That is 3:2. फिर उसके बाद हम लोगों ने IFR को डिस्ट्रीब्यूट किया, जितना हमने एडजस्ट कर दिया, 11,000 IFR था जिसमें 5,000 इन्वेस्टमेंट की वैल्यू एडजस्ट हो गई, सो रिमेनिंग वैल्यू विल डिस्ट्रीब्यूटेड बाय ओल्ड पार्टनर एंड देयर ओल्ड रेशियो। नंबर थ्री इज द WCR, WCR कितना था, 9,000 था, बट 6,000 एज अ लाइबिलिटी, सो बाकी 3,000 विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड बाय द ओल्ड पार्टनर एंड देयर ओल्ड रेशियो। रिवैल्यूएशन पे जो प्रॉफिट हुआ था उसको डिस्ट्रीब्यूट कर लिया, एंड लास्ट जनरल रिजर्व को ओल्ड पार्टनर ने ओल्ड प्रॉफिट रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर लिया, बिकॉज इट इज अ रूल when there is a no information regarding the WCR or general reserve, so it will be distributed by old partner in their old ratio. Okay, so please note down this question in your copy properly. This is a complete solution of the question number 5, that is preparation of revaluation account, partner's capital account and the balance sheet at the time of the admission of a new partner. Okay, let's we move to the practical problem related to the valuation of goodwill, that is a super profit method. So you can see that what are the formulas applicable at the time of the valuation of goodwill by the super profit method. So let's we take the few question related to the super profit method. Okay, so the question is, according to the given information, because it is a topic of the chapter number 3, that is a change in profit sharing ratio. Okay, so according to this topic, you know very well the formula of the super profit is totally based on the super profit, because goodwill ko jab hum super profit method se calculate karte hain, so wahan par basically question yahi hota hai ki hame super profit ko considerate karna. Super profit means the excess profit over the normal profit, yani hum normal profit se jitna excess kamate hain, it will be known as a super profit. So according to the question is, the net profit of the firm during the last 3 years is 21,000, 23,000 and 19,000. यानी कि क्वेश्चन में कह रहा है कि अगर हम एक्चुअल प्रॉफिट की बात करें, सो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन द एक्चुअल प्रॉफिट, दिस इज अ क्वेश्चन नंबर 7B ऑफ द लास्ट 3 ईयर, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर एंड थर्ड ईयर, लास्ट 3 ईयर की एक्चुअल प्रॉफिट है। For the first year is 21, 23, 19, 21, 23 and 19,000. And the next information is the capital invested is 18,000. हमने capital कितना invest किया है? The capital invested rupees 18,000. And 80,000. Sorry for that. The capital invested is 80,000, and the next one is a fair return on the capital having a regard to the risk involved is 10%. Any normal rate of return is 10%. And the next information is calculate the value of goodwill on the basis of 3 years purchase of super profit. And if we have to calculate the goodwill by super profit method, so you know very well
The formula of the goodwill is super profit into number of year purchase. And according to the question is, number of year is a 3 times. So first of all, हमें क्या find out करना पड़ेगा super profit, and the formula of the super profit is average profit minus normal profit. So पहले one by one हम लोग ये calculate कर लेते हैं average profit. Average profit कैसे निकलेगी? The total profit divided by number of year. The total profit is 21,000, 23,000 and 19,000 and number of year is 3. Okay, so the total profit is, according to the question is 63,000. So the average profit is 21,000. Average profit is 21,000 and normal profit कैसे calculate करते हैं? The normal profit equals to capital into rate upon 100. Capital employed into rate upon 100. And according to the question is capital invested is 80,000 into 10%. So the normal profit is 8,000. Okay. So the super profit is 21,000 minus 8,000. And the super profit is 13,000. And according to the question is the super profit equals to super profit is 13,000 and number of year purchase 3. That's why the goodwill is 39,000. So you can see that this question is based on the super profit method. Okay, so please note down in your copy. So let's we take the one more question regarding the average profit method. Okay, so a question usse bhi hum log solve kar lete hain. Average profit method se bhi, because question is very difficult for us because it is include the actual profit. क्योंकि जैसे हम actual profit calculate करते हैं, उसी तरह से हमें यहाँ पे actual profit भी calculate करने पड़ेगा. And this question is question number 5. Question number 5 is Ajay and Vijay. Question number 5 is Ajay and Vijay. We are partners from 1st April 2016. 16, they disclose the net profit of the last 3 years. उन्होंने net profit disclose की. That is 2016-17 की जो profit थी, वो है 28,000. और question में include है, given है including an abnormal gain. इसमें abnormal gain already include है, ₹8,000. Including abnormal gain, ₹8,000. Okay, the next one is 2017-18 ki jo profit hai, that is a 21,000 and isme clearly likha hua hai in after charging an abnormal loss, including abnormal loss. Kitna abnormal loss include hai? That is a 1,000. And next is 2018 and 19, ₹30,000. And the question is excluding, जिसमें हम लोगों ने include नहीं किया, excluding ₹8,000 as insurance premium. Insurance premium. तो insurance premium तो हमें भरना पड़ता है. Life insurance premium is not a part of the business, whereas the insurance premium is a part of the business. Okay. And the question is calculate the value of the goodwill on the basis of the 3 years purchase of the average profit of the last 3 years. So हमें क्या करना है? Find out the goodwill, average profit into number of year purchase, and the number of year purchase according to the question is 3 years. So number of year purchase is 3 years, and average profit हमें कितने साल के लिए नहीं, 3 साल के लिए. So first of all, when we are talking about the solution of this question, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे? फर्स्ट ऑफ ऑल वी टेक द कैलकुलेशन ऑफ एक्चुअल प्रॉफिट. कैलकुलेशन ऑफ एक्चुअल प्रॉफिट, सबसे पहले हम लोग एक्चुअल प्रॉफिट कैलकुलेट करेंगे. कैसे एक्चुअल प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं? यू नो वेरी वेल, ईयर प्रॉफिट. एंड यू कैन सी दैट 16-17, 17-18 and 18-19. 16-17 is 21,000, 21,000 and 30,000. Because you know very well,
हम क्या करते हैं, एबनॉर्मल गेन 2016-17 में एबनॉर्मल गेन इंक्लूड है, तो एबनॉर्मल गेन को हम लोग क्या करते हैं, ऐड करते हैं। एबनॉर्मल लॉस को क्या करते हैं, सॉरी फॉर दैट, एबनॉर्मल गेन को माइनस करते हैं एंड एबनॉर्मल लॉस को प्लस करते हैं। एंड इंश्योरेंस प्रीमियम इज अ एक्चुअल एक्सपेंस, इट इज अ एक्सपेंस विच आर रिलेटेड टू द बिजनेस एंड यू नो वेरी वेल एक्सपेंस को हम लोग क्या करते हैं, माइनस करते हैं, उसको माइनस करना पड़ेगा। सो द एडजस्टेड प्रॉफिट या एक्चुअल प्रॉफिट विल बी अ कैलकुलेटेड एज फॉलोज, दैट इज 28,000 माइनस 8,000 इन द फर्स्ट ईयर। सो एडजस्टेड प्रॉफिट या एक्यूरेट प्रॉफिट ऑफ द फर्स्ट ईयर इज 20,000, द सेकेंड ईयर द एक्चुअल प्रॉफिट इज 21,000, वेयर एज एबनॉर्मल लॉस इज 1,000, सो उसको एड कर देंगे, सो 22,000। द नंबर थर्ड इज एबनॉर्मल एक्सक्लूडिंग 8,000 एज इंश्योरेंस प्रीमियम, जिसमें हमने इंश्योरेंस इंक्लूड नहीं किया है, सो इंश्योरेंस बिजनेस का एक्सपेंस होता है, तो उसको हम लोग क्या करेंगे, माइनस करेंगे। सो द एडजस्टेड प्रॉफिट, एडजस्टेड प्रॉफिट का मतलब है एक्यूरेट प्रॉफिट, एक्चुअल प्रॉफिट की यहां बात आ रही है। एंड देयर आफ्टर आपने तीनों साल का सही सही प्रॉफिट निकाल लिया, क्योंकि उसमें कुछ एरर्स थे, उस एरर को आपने फाइंड आउट किया, उसको दूर कर दिया। एंड नाउ द एवरेज प्रॉफिट इक्वल्स टू टोटल प्रॉफिट डिवाइड बाई नंबर ऑफ ईयर, द टोटल प्रॉफिट इज 20,000, या इसको यही ऐड कर लूँ सबसे अच्छा रहेगा, 464,000। सो द टोटल प्रॉफिट इज 24,000 डिवाइडेड बाई थ्री, डिवाइडेड बाई थ्री, यहाँ एक छोटी सी मिस्टेक हो गई है, एंड दिस इज इन 6,000, इंश्योरेंस प्रीमियम इज 6,000। ओके, सो हम 8,000 माइनस नहीं करेंगे, भाई मैं सोचा यहाँ पॉइंट में आंसर आ रहा है, सो क्यों आ रहा है, इसका रीजन यही था। सो 24,000 एंड नाउ द एक्चुअल प्रॉफिट इज 66,000, द टोटल प्रॉफिट, सो एवरेज प्रॉफिट इज 22,000। सो आई होप इट इज क्लियर, द इंश्योरेंस प्रीमियम इज 6,000 नॉट एन 8,000, उसको मैंने करेक्ट कर दिया है। सो एवरेज प्रॉफिट इज 66,000 डिवाइड बाई थ्री, सो द एवरेज प्रॉफिट इज 22,000 एंड गुडविल का फॉर्मूला आप यू कैन सी दैट goodwill equals to average profit into number of year purchase 6,3, so the goodwill is 66,000 by the average profit for the last 3 years at which are valued at 3 years number of purchase. Okay, so please note down this solution in your copy properly. और इस तरह के क्वेश्चन ही आपको थोड़ी ट्रबल क्रिएट करते हैं, आपको थोड़ी परेशानी होती है इन तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने में। लेट्स वी मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन विच आर रिलेटेड टू द कैपिटलाइजेशन मेथड। ओके, सो प्लीज नोट डाउन, सो द नेक्स्ट क्वेश्चन विच आर रिलेटेड टू द कैपिटलाइजेशन मेथड ऑफ द वैल्यूएशन ऑफ गुडविल। सो द क्वेश्चन इज A firm earns rupees 80,000. The normal rate of return is 10%. The assets of the firm amounted to 9 lakh and the liabilities to 2 lakh. Calculate the value of goodwill by capitalization of average profit. Average actual profit. They advise their staff to maintain clean and accurate accounts. So you know very well. यहाँ पर हम लोग किस method को follow करें? That is capitalization of average profit method. अभी आपने देखा कि there are basically two method by which we calculate the amount of the goodwill under the capitalization method. So let's we solve this question. So you can see that the firm earns rupees 80,000. Firm ka actual profit kitna hai? That is a question number 10. Firm's ki actual profit hai, ya jise hum log keh sakte hain normal earns kitna kar rahi hai, rupees 80,000 and normal rate of return is, so the actual profit is 80,000 and company kitna earn, normal rate of return is according to the question is 10%. Assets hai business ki, assets of rupees 9 lakh and liability of the business is 2 lakh. Aapko find out karna hai goodwill ki value capitalization method se. So you know very well the formula of the goodwill by the capitalization of average profit is capitalized value of average profit minus capital employed. Okay,
So, the capitalized value of average profit in this question, the formula of capitalized value of average profit is capitalized value of average profit into equals to average profit into 100 upon normal rate of return. अब आप क्वेश्चन में कुछ देखो तो एवरेज प्रॉफिट इज 80,000 एंड नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न इज 10. सो द कैपिटलाइज वैल्यू ऑफ एवरेज प्रॉफिट इज 8 लाख. सिंपल सा क्वेश्चन है. एंड द कैपिटल एम्प्लॉयड, यू नो वेरी वेल द कैपिटल एम्प्लॉयड इज एसेट्स माइनस लाइबिलिटी. जब हम एसेट्स में से लाइबिलिटी को क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं, सो वी फाइंड आउट दी कैपिटल एम्प्लॉयड. सो 9 लाख में से 2 लाख गया तो 7 लाख. सो गुडविल ऑफ द फर्म एज पर द कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट इज 1 लाख. ओके, सो प्लीज नोट डाउन इन योर कॉपी प्रॉपरली. दिस इज द सॉल्यूशन ऑफ द दिस क्वेश्चन. सो आई होप टुडे वी क्लियर ऑल द टॉपिक्स एंड ऑल द क्वेश्चंस वेरी इजली. आज के लिए इतना ही. Thank you, thanks a lot, and take care.